हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। जीवा राज ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है 12:10। हो गया है, लंच हो गया है सबका। आज बाल धो के नहाए। आओ जीवा, गुड मॉर्निंग बोल दो बाबू। बाबू आओ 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 आओ, गुड मॉर्निंग। एनर्जी ड्रिंक बनाने के लिए पानी को बॉयल कर रहे हैं। वही जो ऑफरेस है ना, वेट लॉस करने के लिए जो मंगाए हैं उसी को बनाने के लिए। तो वही दिखा रहा है ऑफरेस, लेकिन कैमरा में दिखा नहीं है। लेकिन कोई बात नहीं है, इसका नाम हम बता दे रहे हैं। ऑफरेस एनर्जी ड्रिंक है। इसको 2 चम्मच डालेंगे खाली गिलास में, एकदम बराबर। इसको डालने के बाद तब गर्म पानी ऊपर से डालेंगे। और ये हमारा एनर्जी ड्रिंक कहिए, चाय कहिए, अब हमारा तैयार हो गया। ये हमारा एनर्जी ड्रिंक है। ये हमारा एनर्जी ड्रिंक है। इसको हम सिप सिप करके लेंगे। देखिए, अगर वेट लॉस करना है ना, तो आपको दूध वाला चाय आपको बिल्कुल छोड़ना पड़ेगा। नहीं लेना पड़ेगा, वेट लॉस में बहुत नुकसान करता है चाय। हेलो, एनर्जी ड्रिंक का इतना फायदा है कि जैसे मान लीजिए आप बहुत थकान है, आपको बहुत आप थके हुए हैं और आप एक कप ले लीजिएगा तो लगेगा नहीं कि आप थके हुए। इस पे चढ़ा है। चाहे आप बहुत ज़्यादा हेवी खाना खा लेंगे, और हेवी खाना खाने के बाद इसको 10-15 मिनट के बाद इसको आप लीजिएगा तो लगेगा ही नहीं कि खाना कहाँ चला गया। बहुत आसानी से खाना पच जाता है। और गैस का जिसको गैस का प्रॉब्लम है, उसका प्रॉब्लम भी बहुत खत्म हो जाता है। बहुत अच्छा एनर्जी ड्रिंक है। जीवा तंग कर रही है तो थोड़ा उसको कपड़ा वड़ा पहना कर फिर मिलेंगे। आओ। तो चलिए दोस्तों, अब काम स्टार्ट कर। जीवा को कपड़ा पहना के और उसको खिला के जब सो गई तो सोची कि सो गई है तो और काम कर ले। देखिए फ्रिज कितना मैस हुआ है। 1 महीना से उसी तरह मैं साफ नहीं करूँ, बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। और देखिए मैं ड्राई फ्रूट को भी फ्रिज में रखती हूँ। कभी कभी हम लोग नहीं रहते हैं, 10 दिन 15 दिन के लिए कहीं चले जाते हैं, तो ज़्यादा दिन रहता है ड्राई फ्रूट तो उसमें कीड़ा लग जाता है। तो इसीलिए मैं फ्रिज में उसको रखती हूँ। दलिया, ओट्स, ड्राई फ्रूट, ये सब चीज़ मैं फ्रिज में रखती हूँ। वही सब दिखा रही हूँ कितना गंदा हुआ है। देखिए टोकरी में सब्जी भी नहीं है, मीठा अचार, इसमें दलिया, ओट्स और मूंगफली ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से डब्बा मंगाई थी, तो उसको साफ करके उसको पंखा में रख दी सूखने के लिए। सूख गया है तो और उसको खाली करके सब इसी में डालेंगे। वही दिखा रही हूँ कि डब्बा भी सूख गया है। बड़ा बड़ा डब्बा है ना फ्रिज में, ज़्यादा था, तो इसीलिए बड़ा बड़ा डब्बा में रखे थे। अब थोड़ा सा कम हो गया, इसीलिए सोचे कि पूरा इसमें का सब उसमें रख देंगे। ये सब डिब्बा के चलते देखिए पूरा फ्रिज भरा हुआ है। सामान ज़्यादा नहीं है, लेकिन फ्रिज पूरा भर गया है। देखिए अब सब सामान निकाल के और उसको साफ भी कर रही हूँ। पूरा अच्छा से क्लीन करेंगे उसको।
कभी कभी घर को डीप क्लीन भी करना बहुत अच्छा लगता है। मतलब एक सेटिस्फेक्शन मिलता है कि चलो, मतलब देखने से कि हाँ चलो मेहनत तो मतलब रंग ला रहा है, अच्छा लगता है। मेहनत तो लगता है, लेकिन जब साफ सुथरा मतलब दिखता है तो अच्छा लगता है कि चलो मतलब अच्छा है। उसको पानी से पूरा मतलब उसको भिगा खूब अच्छे से इसको एकदम डीप क्लीन कर दी। बहुत अच्छा लग रहा है फ्रिज। देखिए दोस्तों, साफ होने के बाद में कितना अच्छा लग रहा है। तो बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम लग रहा है कि नया हो गया है। बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ और बाहर से भी इसको क्लीन कर देती हूँ खूब अच्छे से। बाहर से भी मतलब रोज़ तो मतलब डस्टिंग कर ही देती हूँ, मतलब तभी था गंदा बाहर से भी, तो बाहर से भी उसको पोंछ देती हूँ। जब डीप क्लीन हो रहा है तो मतलब सब अच्छा से हो जाएंगे। हाँ, लेकिन जब साफ़ कर दिए, जब सब सामान लगा दिए हैं तो लग रहा था कि एकदम मतलब इतना अच्छा लग रहा था नया फ्रिज है। बहुत अच्छा लग रहा था। आपको दिखाएंगे सब सामान रखने के बाद, सीट कर देंगे, उसके बाद तब सब दिखाएंगे आपको। देखिए दोस्तों, क्लीन होने के बाद कितना सुंदर फ्रिज दिख रहा है। मन एकदम खुश हो गया था। देखिए, जो अमेज़न से जो मतलब डब्बा मंगाए थे उसमें सब चीज़ रख दिए हैं। पहले बड़ा बड़ा डब्बा में था सामान, अब सब इसमें रख दिए हैं। इतना अच्छा लग रहा था। देखिए, दही है, इसमें मलाई रखे हैं घी निकालने के बाद, ड्राई फ्रूट, ओट्स, दलिया, ये सब दूध है। अब जगह भी बहुत है और भी सामान आ जाएगा बहुत। आम है, चुकंदर है, नींबू है। देखिए, इस डिब्बा में अदरक रख दिए हैं। यही फ्रूटी का है, थोड़ा सा बचा है। स्प्राइट है। हम लोग पानी ठंडा फ्रिज का पानी नहीं पीते हैं लोग, तो बस एक बोतल दो बोतल में रखते हैं, कभी कोई गेस्ट आता है तो उसके लिए। सब्जी है। चलिए, बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए दोस्तों, अब रात के डिनर का तैयारी करते हैं। पनीर पराठा बनाएंगे रात में और सॉस से खाएंगे लोग। तो घर का बना हुआ पनीर है। थोड़ा सा बारीक प्याज काट लिए हैं, हरा मिर्च काट लिए हैं। इसको मैश कर देंगे खूब अच्छा से। घर का पनीर तो बहुत ही सॉफ्ट होता है। अपना घर पे पनीर बनाने से बहुत मतलब अच्छा होता है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा मीट मसाला, तो धनिया पाउडर और हरा मिर्ची तो है ही, लाल मिर्च नहीं डाल रहा है। और अजवाइन डालेंगे।
अजवाइन थोड़ा सा डालेंगे। अच्छा लगता है। और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसको मैश करेंगे, सब मिक्स करेंगे इसको बहुत अच्छा से, सब मिक्स करेंगे। और आटा लगा के तो पहले ही रख दिए हैं, उसमें कुछ डाले नहीं है आटा में, तो हल्का अजवाइन, थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल के उसको आटा को सान दिए हैं। बहुत अच्छा लगता है, कम मसाला में बहुत अच्छा लगता है। इसमें से हल्का हल्का मिर्ची हटा के एक छोटा सा जीवा के लिए भी बना देंगे कि वो भी मतलब खा लेगी, अच्छे से खाती है। लेकिन इतना मस्ती कर रही थी, खा रही थी, खा कम रही थी और मस्ती ज़्यादा कर रही थी, इतना अच्छा लग रहा था। उसको जब पता चला था कि वीडियो बन रहा है तो और ज़्यादा मस्ती करती है। देखिए पनीर का बैटर तैयार हो गया। चलिए दोस्तों, अब पराठा बनाने की तैयारी करते हैं। पहला रोटी गाय के लिए बना रहे हैं, दूसरा रोटी में मतलब पनीर का बैटर भर रहे हैं। नियम से पहला रोटी मैं गाय के लिए निकालती हूँ, क्योंकि हमारे घर गाय है ना। यहाँ से खाना खा के जो मतलब हमारे घर काम करते हैं, खाना खा के यहाँ से जाते हैं तो देखती है कि आया है कि नहीं। कभी गलती से नहीं लेके जाते हैं तो देखती है, तो फिर आके लेके फिर जाते हैं। बहुत अच्छे से बन गया था, हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा फट रहा था, क्योंकि जो पनीर हम थी, जो प्याज हम काटे थे ना बारीक, ज़्यादा बारीक नहीं हुआ था, हल्का थोड़ा मोटा हुआ था, मोटा मोटा काट दिए थे, तो हल्का फट रहा था। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, बहुत अच्छा से सेक गया सब पराठा। देखिए कितना सुंदर बन गया, बहुत अच्छा लग रहा था। जीवा के लिए भी एक पूरा हरा मिर्च जो मतलब था उसको अलग अलग निकाल के सिर्फ पनीर और प्याज का बनाए थे। रेसिपी पनीर का पराठा रेसिपी पसंद आएगा तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अभी हम नया नया मतलब ब्लॉग बना रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं नया नया। आप लोग के सपोर्ट से ही आगे बढ़ेंगे, सपोर्ट और प्यार। देखिए जीवा का प्लेट लग गया है और उसको पता चल गया है कि वीडियो बना रहे हैं, तब भी देखिए उसका एक्टिविटी मतलब क्या क्या कर रही है। देखिए, और मेरे हाथ से नहीं खा रही थी, मतलब उसको लग रहा था कि हम अपने से खाएंगे। बोल रही है फैन चैनल लाने के लिए, कॉपीराइट हो जाएगा, इसीलिए फैन बंद कर दिए थे, तो बार बार बोल रही थी फैन चलाने के लिए। उसमें खाएगी, मुंह में बताती है कि इसमें खाएंगे। बहुत अच्छा लगा, बहुत हंसी लग रहा था,
बार बार हम कह रहे थे कि 2 खिला दे 2 खिला दे, तो नहीं खा रही थी। अब तुम अपने से खाएंगे। जीवा तो खा रही है। चलिए दोस्तों, प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप लोग के सपोर्ट और प्यार के वजह से ही हम मतलब एक नया शुरुआत किए हैं और आगे बढ़ पाएंगे। आप लोग का सपोर्ट और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं।